दोस्तों आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ छोटी सी प्यारी सी आरसी कार ट्रक को। तो जल्दी से खोलते हैं इस बॉक्स को और करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मनु, आप देख रहे हैं पीपल व्यू। लेट्स गेट स्टार्टेड। दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ पे मिलता है ये सिंगल पेपर जिसमें लिखी हुई है सारी बेसिक इंफॉर्मेशन। साथ ही हमें यहाँ पे मिलता है ये 40 मेगाहर्ट्ज का रिमोट कंट्रोलर सेट जिसमें लगती है 2 AA की बैटरीज और इसी की मदद से हम करेंगे इस कार को चार्ज। और फाइनली ये हमारी क्यूट सी आरसी कार ट्रक। दोस्तों क्वालिटी और डिजाइन के मैं इसे देता हूँ 10 में से 10 नंबर। दोस्तों यहाँ से हम करेंगे इस कार को चार्ज और यहाँ से हम इसे करेंगे ऑन ऑफ। दोस्तों बिना कोई वक्त गवाए जल्दी से करते हैं इसकी ग्राउंड टेस्टिंग भी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो पे एक लाइक तो जरूर कर दीजिए और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आने वाली है कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉयज अनबॉक्सिंग। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।